हेलो दोस्तों, क्या आप जानते हैं दुनिया के एक ऐसे पक्षी के बारे में जो हाथ लगाते ही मर जाता है। तो चलो मैं आपको बताता हूँ उस पक्षी के बारे में। उस पक्षी का नाम है टिटोनी, जो केवल हमारे छूने से ही मर जाता है। क्या इसके बारे में आप पहले भी जानते थे? कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएगा। और ऐसे इंटरेस्टिंग फैक्ट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि ऐसे वीडियो मैं आपके लिए बनाता रहता हूँ। थैंक यू गाइस, मिलते हैं आपको एक अगली वीडियो में।